अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हमारे पास वॉशिंग मशीन की एक 36 लाट की मोटर है जिसके हम आज आप कनेक्शन करेंगे। इंशाल्लाह कनेक्शन करने का तरीका सारा हम आपको दिखाएंगे और समझाएंगे भी, तफसीलन हर चीज़ हम करेंगे। आपको इंशाल्लाह बहुत सी इंफॉर्मेशन सीखने को मिलेगी। अब अभी हम रिंग मार की मदद से पॉलिश उतारेंगे, उसके बाद कनेक्शन करेंगे। आप देख सकते हैं रिंग मार की मदद से हमने रनिंग के सेटों की पॉलिश उतार ली है। अभी आप देख सकते हैं हमने जो स्टार्टिंग के सेटों की पॉलिश उतारने के बाद ये देख लें छोटे बड़े सिरे हमने अलहदा कर लिए हैं 8 सेटों के। स्टार्टिंग सेट के सिरों को अंदर हमने स्टेटर के छुपा दिया है ताकि हमारा जो कनेक्शन का तरीका है आपको वाज़ेह तौर पर समझ आ सके। अब आप देख सकते हैं हमारे पास रनिंग के सेटों के सिरे बच गए हैं जिनके अब हम कनेक्शन करेंगे। अब हमने एक सेट का बड़ा सिरा पकड़ लिया है। एक लीड जो हमने लिया है इसको हम मेन के तौर पर सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इस लीड का जो छोटा सिरा होगा उसको हम 1 से 3 कनेक्शन करेंगे। रनिंग के सारे सेटों के 1 से 3 कनेक्शन होंगे। 1 नंबर स्लीप का टुकड़ा लेने के बाद फिर हम जोड़ लगाएंगे। स्लीप लगाने से सेटों के जोड़ों की हिफाजत होती है। रनिंग स्टार्टिंग सेटों के दरमियान कागज़ के क्रास इस्तेमाल किए हैं। स्लीप चढ़ाने के बाद छोटे कोयल के सिरे को अगले सेट के छोटे कोयल के सिरे से 1 से 3 जोड़ लगाएंगे। जोड़ों को प्लास की मदद से कस के लगाया जाता है ताकि ये जोड़ स्पार्क ना करें। अगर कोई जोड़ ढीला रह जाए तो जोड़ स्पार्क करता है, इस तरीके से करंट सही नहीं गुजर सकता। हमारे एक सेट का कनेक्शन मुकम्मल हो गया है। अगले सेट का जो छोटे सिरे के साथ जोड़ लगाएगा उससे करंट गुजर कर बड़े सिरे पर आ जाएगा। अब हमने बड़ा सिरा पकड़ लिया है। बड़े सिरे का अगले सेट के 1 से 3 बड़े सिरे के साथ जोड़ लगेगा। जिस तरह हमने पहले सेट का कनेक्शन किया है इसका कनेक्शन भी उसी तरह करेंगे। बड़े सिरे के ऊपर हमने स्लीप चढ़ाने के बाद पिछले सेट के बड़े सिरे के साथ 1 से 3 जोड़ लगाएंगे। अब आप देख सकते हैं हमने बड़े सिरों का जोड़ लगा लिया है। अब हमारे पास उस सेट का छोटा सिरा और अगले सेट का छोटे सिरे का 1 से 3 कनेक्शन होंगे। रनिंग स्टार्टिंग सेटों के कनेक्शन इसी तरह सेम हो, एक जैसे होंगे। कनेक्शन करते हुए एक बात का ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए कि हमारे सेटों का करंट हर सेट में से गुजरना चाहिए। पहला सेट जिसका हमने बड़ा सिरा को मेन बनाया था वहाँ से करंट गुजरता हुआ आप देख सकते हैं जहाँ हम जोड़ लगा रहे हैं हमारा इस सेट तक करंट पहुँच गया है। जोड़ लगाने के बाद इस सेट के बड़े सिरे से हमारे एक लीड निकल आएगी। इस सेट के बड़े सिरे की लीड हमारी एक कैपेसिटर के लिए बन जाएगी। आप हमारी इस वीडियो के अंदर देख सकते हैं हमारे रनिंग के कनेक्शन मुकम्मल हो गए हैं। वॉशिंग मशीन मोटर के रनिंग के कनेक्शन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। उसके बाद हम स्टार्टिंग के कनेक्शन शुरू करेंगे। सेटों के जोड़ लगाए थे। जोड़ लगाने के बाद हम उन सेटों के जोड़ों पर हम ग्रीस लगाएंगे। ग्रीस लगाने के बाद स्लीप की मदद से उनको छुपा देंगे। ग्रीस लगाने से जोड़ों पर जंग वगैरह नहीं लगता।
अब हम स्टार्टिंग के सेटों की कनेक्शन करेंगे। जो लीडें हमने स्टेटर के अंदर छुपाई थी उनको बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद कनेक्शन स्टार्ट करेंगे। हर सेट का छोटा बड़ा सिरा अलहदा करेंगे। सेटों के छोटे बड़े सिरों को अलहदा करेंगे ताकि आपको वाज़िह तौर पर वीडियो में दिखा सकें। पहले हमने रनिंग के सेट का पहला सिरा जिसको मेन के लिए निकाला था। स्टार्टिंग का जो सेट है वो लेफ़्ट साइड से सेट का बड़ा सिरा हम मेन के लिए पकड़ेंगे। उस सेट का छोटा सिरा अगले सेट के छोटे सिरे से 1 से 3 जोड़ लगेगा और जोड़ लगाने से फिर हम आ जाएंगे अगले सेट पर। उसका भी इस तरह 1 से 3 जोड़ लगाएंगे। छोटे सिरे पर स्लीव चढ़ाने के बाद अब हम जोड़ लगाएंगे। जो जोड़ हम लगा रहे हैं इसको प्लास की मदद से मज़बूत करेंगे। जोड़ लगाने के बाद अभी हम जोड़ पर ग्रीस लगाएंगे। ग्रीस लगाने के बाद स्लीव की मदद से इस जोड़ को छुपा देंगे। अब हमारे स्टार्टिंग के एक सेट का कनेक्शन मुकम्मल हो गया है। छोटे सिरे का जिसका हमने जोड़ लगाया था उसका बड़ा सिरा पकड़ने के बाद अगले सेट के बड़े सिरे के साथ स्लीव की मदद से जोड़ लगाएंगे। सेटों के छोटे बड़े सिरों के 1 से 3 कनेक्शन होंगे। जिस तरह हमने रनिंग सेटों के कनेक्शन किए थे स्टार्टिंग के कनेक्शन भी इसी तरह होंगे। हमारी 4 लीडें बाहर निकलेंगी। 2 कैपेसिटर के लिए होंगी, 2 स्पीड के लिए, जिनको हम मिलाकर एक स्पीड बनाएंगे और 2 कैपेसिटर के लिए बाहर निकालेंगे। अभी हमने जिन 2 सेटों के बड़े सिरों का जोड़ लगाया है उन सेट के छोटे सिरों का अगले सेट के छोटे सिरों से जोड़ लगाएंगे 1 से 3। अभी हमने जिस सेट का जोड़ लगाया है उस सेट के बड़े सिरे को हम बाहर मेन के लिए निकालेंगे। निकालने के बाद अभी हमारा थोड़ा सा काम रह गया था जो हमने जोड़ों पर ग्रीस लगानी थी। अभी वो हम ग्रीस लगाएंगे। ग्रीस लगाने के बाद इनको स्लीव की मदद से छुपाएंगे। अभी हमारा कनेक्शन का काम कंप्लीट हो गया है। अब हमारा 2 लीडें निकालनी है हमने कैपेसिटर की, 1 स्पीड निकालनी है। हमारा वो काम बकाया रह गया है। रनिंग से भी हमने 2 लीडें निकाली हैं, स्टार्टिंग से भी हमने 2 लीडें निकाली हैं। हम कैपेसिटर के लिए जो लीडें निकालेंगे उनका कलर सेम होना चाहिए ताकि वाज़िह तौर पर नज़र आ सके कि ये 2 तारें जो सेम कलर की हैं ये कैपेसिटर की हैं। आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं हमने कैपेसिटर के लिए ब्लैक कलर की लीड लिया है। कैपेसिटर की लीडें हमेशा बाएं हाथ से होनी चाहिए, जो स्पीड की लीडें हैं वो दाएं हाथ से होनी चाहिए। हमने कैपेसिटर की एक लीड को जोड़ लगा दिया है। जोड़ लगाने के बाद ग्रीस लगाएंगे। उसके बाद एक 3 नंबर स्लीव इस पर चढ़ा देंगे। चढ़ाने के बाद हमारी एक लीड का काम मुकम्मल हो जाएगा। उसके बाद हमारी एक लीड बच गई है कैपेसिटर की, उसका कनेक्शन करेंगे। कैपेसिटर की एक लीड रनिंग से निकालेंगे, दूसरी स्टार्टिंग से निकालेंगे। चैन रिवाइंडिंग जो होती है उसके कनेक्शन भी इसी तरह सेम होंगे। अभी हमारा कैपेसिटर की लीडों का दोनों का काम मुकम्मल हो गया है। अब हमारी बकाया जो स्पीड निकालेंगे उन लीडों का काम स्पीड के लिए रेड कलर की लीड इस्तेमाल किया है। कैपेसिटर की तारों से मुख्तलिफ़ कलर इसलिए निकालते हैं स्पीड का कि ये मिक्स ना हो सके, ताकि अगर कोई भी इस मोटर को किसी फ़नी ख़राबी की बुनियाद पर रिपेयर करने की कोशिश करे भी तो उसको पता चल जाए कि ये जो ब्लैक कलर की तारें हैं वो कैपेसिटर के लिए हैं,
जो रेड कलर की तार है वो स्पीड के लिए है। इस तरह वो आसानी के साथ इसकी रिपेयरिंग कर सकता है। अब हमारे पास रनिंग और स्टार्टिंग से 2 लीडें बच गई हैं। इनको आपस में मिलाकर स्पीड के लिए निकालेंगे। अभी हम स्पीड की लीड लगाने के बाद फिर हमारा कनेक्शन का काम मुकम्मल हो जाएगा। हमारी 3 लीडें निकल आएंगी, 2 कैपेसिटर के लिए, 1 स्पीड के लिए। उसके बाद हम इसको काटन टेप करेंगे। काटन टेप करने का ये फ़ायदा होता है कि ये मोटर की जो तारें हैं ये आगे पीछे नहीं होंगी। काटन टेप को हिफाजत के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। अगर काटन टेप किसी भी मोटर की रिवेंडिंग को इस्तेमाल ना की जाए तो ये तारें स्टेटर के साथ लगने से मोटर शॉर्ट हो जाएगी। घर बैठकर आप वॉशिंग मशीन के कनेक्शन कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आज की हमारी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वॉशिंग मशीन की मोटर की रिवेंडिंग का काम हमारा आज मुकम्मल हो गया है। सारी चीज़ें हमने आपको तफसील के साथ बताई हैं। अब हम सीरियस बोर्ड पर इसको चेक करेंगे। जो लीडें हमने 3 निकाली हैं, 2 कैपेसिटर वाली और वो 1 स्पीड वाली लाल कलर की, ये देख लें हमारी कैपेसिटर की जो लीडें निकाली हैं उन पर बल्ब ऑन हो रहा है, स्पीड पर भी बल्ब ऑन हो रहा है। इससे साबित होता है कि जो कनेक्शन हमने किए हैं वो ठीक हैं। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।